भाभी जी, आपके लिए बहुत ही प्यारा शायरी है, जरा ध्यान से सुनिएगा। मैंने शायरी को बहुत ही प्यार से बनाया है, तो चलिए फिर शायरी स्टार्ट करते हैं। भाभी जी, आपको दिल में 1000 बार याद करता हूँ, कि आपको दिल में 1000 बार याद करता हूँ। मैं आपको आपसे भी ज़्यादा प्यार करता हूँ, आपसे भी ज़्यादा प्यार करता हूँ। आई लव यू भाभी जी एंड आई मिस